सुना आपने ये सारे साउंड इफ़ेक्ट्स, मज़ेदार था ना? ठीक है, तो अगर आप ये सारे साउंड इफ़ेक्ट्स डाउनलोड करना चाहते हैं, क्योंकि ये सारे जो साउंड इफ़ेक्ट्स है ये सारे पॉपुलर है, जो YouTube पे बहुत ज़्यादा यूज़ होता है, और इसके लिए आपको कोई कॉपीराइट स्ट्राइक भी नहीं आएगा, और सारे साउंड इफ़ेक्ट्स आपको एक ही जगह पे मिल जाएगा। तो वीडियो के आगे देखिए कि कौन कौन से साउंड इफ़ेक्ट्स है। इसमें थोड़ा सा बहुत जो मैंने सैम्पल्स है वो दिया है, और बाकी अगर पूरा फाइल डाउनलोड करना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ जाके डाउनलोड कीजिए। और मेरे को जो लोग नहीं जानते हैं, मेरा नाम है सुभ्रनील, और मैं इस चैनल पे YouTube क्रिएटर से जुड़ी चीज़ों के बारे में बात करता हूँ कि आप कैसे YouTube पे ग्रो कर सकते हो, कैसे ऑनलाइन अपना इन्फ्लुएंस बना सकते हो, इसके बारे में मैं बात करता हूँ। तो जाइए, नीचे डाउनलोड लिंक है, वहाँ पे जाके आप ये पूरा फाइल्स को डाउनलोड कीजिए। और अगर आपको अच्छा लगे वीडियो तो ज़रूर एक लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। नमस्कार। तो देख लो।